हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में बताएंगे Vivo V25 Pro मोबाइल में आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं तो किस तरीके से अपने मोबाइल में रिंगटोन चेंज कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में सेटिंग ओपन कर लेना है। जैसे सेटिंग ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा साउंड का, तो इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको थोड़ा नीचे देखिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा फ़ोन रिंगटोन, तो इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको सारे रिंगटोन यहाँ पे दिख जाएंगे। सारे रिंगटोन दिख जाएंगी तो आप जिस पे आप क्लिक कर देंगे वो रिंगटोन जो है चेंज हो जाएगी। तो इस तरीके से अपने मोबाइल में जो है रिंगटोन लगा सकते हैं।